बिल्कुल ठंडा टाइप का जो हमको चाहिए, जो लोकेशन जो प्रॉपरली जो हमारे शूट के लिए जो चाहिए था एकदम बिल्कुल प्रॉपर लोकेशन पे मार्केट है। और ये साउथ अफ्रीका का जंगल है, ये बिहार का नहीं है, ये साउथ अफ्रीका का जंगल है जहाँ पर हम लोग शूट करने वाले हैं। तो चलिए दिखाते हैं आगे। यहाँ पर भगवान को यहाँ बहुत दोस्तों हम लोग को ऐसा भी लग रहा है कि डर भी लग रहा है यार, इस लोकेशन हम लोग पहली बार आए हैं और पता नहीं कुछ खोलेंगे कुछ होगा। विकास गेट खोलो ना पर्रा मार करके कोई गेट खोलिए। देखिए चुड़ैल का, देखिए हम फोटो दिखाते हैं पहले से ही, देख लीजिए भाई साहब, आप लोग देख लीजिए, ये देखिए, अरे नहीं देखिए देखिए गेट हिल रहा है, मुझे तो शक हो रहा है भाई, आप लोग देख लें। खोलिए रजनी जी, खोलिए, हम लोग नहीं खोलेंगे, खोलिए। देखिए देखिए कैसे खोलते हैं लोग, देखिए कितना डरते हैं। कोई नहीं है, हाँ सही बात, इसमें सामान वामान है, मेरे ख्याल से इसमें पता नहीं क्या है नहीं है, लोटा बाटी थरिया सब चीज़ रखा हुआ है। तो देखो गाइस, अरे देखिए गाइस, देखिए ये यहाँ पे बसेरा करते हैं, देखिए इसको आप लोग जानते होंगे शायद या नहीं जानते होंगे, पता नहीं। चलो यार, डर नहीं लग रहा है यार। एक भाषा में इसको बोला जाता है गाय चरवा स्कूल, बहुत ही मस्त है। ये खंडर यहाँ पे, अरे बाप रे, धान होता है। और देखिए यहाँ पे धान कैसा वगैरह सारा गया इसमें। देखिए लोकेशन में कितना अजीबो चीज यहाँ पे देखने को मिल रहा है। देखिए चुड़ैल उड़ैल का फिगर दिख रहा होगा आप लोगों को। डरावने बात बोले थे। अरे भाई और आगे दिखा रहे कुछ नया इधर लगे, कहाँ बनाई सर, इस लाख इधर बनाई नहीं मालूम क्या बना है। सेटर को देखने से लग रहा है सेटर जब बना है, लगने की चीज है, सेटर लगल है। चलिए पहले सेटर चलता ही नहीं, पहले चलिए ना, चलिए आगे चलिए, हम भी नहीं जाएंगे बाप रे। चलिए चलिए सर, संदीप अकेले छे वो संदीप को लगेंगे, बोला ना। हम यहाँ पे आ चुके हैं बाहर। देखिए कितना गहरा खाई से निकलना पड़ता है हम लोगों को। अरे बाप रे बाप, वाह, यार देखिए उन्हें, देखिए ना वो लोकेशन, वहाँ देखिए, वहाँ देखिए छप्पर वाला, छप्पर वाला दिख रहा है, छप्पर वाला, हाँ वो भूतिया टाइप का दिख रहा है। हाँ ऐसे दिखाइए जब रहा था, जब खप्पर ला जब दिखाइए रहा था, दिखाओ ना ऐसे करके। बाद में भी ऐड कर लीजिएगा। देखिए फाइनल हम लोगों का लोकेशन चूज हो चुका है। अब